दोस्तों, खाने के मामले में सबसे भुक्कड़ आदमी का मुकाबला यदि इस लड़की से करा दिया जाए तब इन दोनों में कौन बाजी मारेगा, चलो देखते हैं। सबसे पहले ये आदमी जो 10 से 20 किलो चिकन बिरयानी अकेले ही सफा चट कर जाता है और ये डेली 10 से ज्यादा आदमी का खाना अकेले ही खा जाता है। इसके अलावा ये लोगों से खाने का चैलेंज करता है जिसमें आज तक ये कभी नहीं हारा और ये खाने को ठूस ठूस के खाता है। वहीं पर ये लड़की जो एक बार में 10 आदमी का खाना अकेले ही खा जाती है और ये भी खाने को ठूस ठूस के खाती है। इसके अलावा ये अपने घर में बने सभी खाने को खाकर सफा चट कर जाती है, लेकिन ये गरीबों को भी खाना खिलाती है। तो इसे एक लाइक कर देते हैं।